दोस्तों इस वीडियो में ये 7 मंजिला पक्की इमारत पूरी तरह से पक्षियों के लिए है। दोस्तों इस इमारत में रहने वाले हजारों पक्षी अब ये दावा कर सकते हैं कि उनका भी इस संसार में पक्का घरौंदा है। दोस्तों इस 7 मंजिला इमारत में पक्षी स्वतंत्र रूप से सर्दी, गर्मी और बरसात तीनों ही मौसम में बड़े आराम से रहते हैं। दोस्तों यह इमारत पक्षी प्रेम की अभूतपूर्व व अनूठी मिसाल है। दोस्तों इस इमारत से आने वाली पक्षियों की मधुर आवाज़ हर व्यक्ति का मन मोह लेती है। दोस्तों ये 7 मंजिला पक्की इमारत मनुष्य द्वारा निर्मित और पूरी तरह से पक्षियों को समर्पित है। दोस्तों पक्षी प्रेम की ऐसी सैकड़ों अमर कृति पश्चिमी राजस्थान के बाड़मेर और जालोर जिले में स्थित हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, और हाँ वीडियो पसंद आने पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।